Hey guys, welcome or welcome back to my channel. My name is Aditi and I make videos on fashion, skincare and lifestyle. So if you're new here, welcome and consider staying with me until the end. And if you like the content, do subscribe to the channel. That would really mean a lot to me. So in today's video, we will talk about some of my favorite products. I'm planning to do this series जहाँ पे मैं आपको हर महीने कुछ ऐसी चीजें दिखाऊंगी. जरूरी नहीं है वो कुछ clothing items हो या मैंने कुछ नया लिया हो. It can be anything, random thing which I think is very very good and you can also give that a try. So yeah, in case if you're interested to know what all have I picked up for you all, keep on watching. So guys, मेरा सबसे पहली चीज जो चार्ट को टॉप करता है वो है none other than my one of my favorite sets, जो कि आप लोगों ने ऑलरेडी देखा है. बहुत सारे मेरे इंस्टा के रील्स में भी देखा होगा मुझे ये पहने हुए, और आप में से बहुत सारे लोगों ने पूछा भी था ये कहाँ से लिया है. सो दिस इज अ लाउंज वेयर और ये मैंने जारा से लिया था, ठीक है. और दिस इज हाउ दिस होल सेट इज. मैं प्राइसेस एंड ऑल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी. ये एक स्पगेटी टॉप है, ऑलराइट, एंड दिस इज अ निटेड मटेरियल. ओके, इट कम्स विद अ शॉर्ट कार्डिगन लाइक दिस. इट्स ग्रे इन कलर. इट हैज थ्री बटन्स हियर. ओके, एंड दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक. और इसके साथ ये बॉटम्स हैं विच आर pretty decent. नीचे से ripped है and that's pretty much about it. ये बहुत super soft material में आता है और इसकी fitting बहुत ज़्यादा अच्छी है. मैं आपको size बता देती हूँ. For the spaghetti top, I am a size medium in the spaghetti top. In the cardigan, I am a size small. And in the lower, in the bottom wear, I am a size large. So that's my size and all these things. This is such an investment. This is something which is appropriate for moderate winters and in summers as well. ये बहुत ही lightweight है और इतना ज़्यादा गर्म नहीं है. So yeah, love it. The color is so basic. I am planning to wear it for my next vacation, for my airport look. So this is something which I really love. One of my favorite pieces. On that note, we're gonna move on to the next clothing item, which is again from Zara. All right, so this is a basic lilac color t-shirt. Lilac is the color for this particular summer, spring, autumn, and basic is something which goes with everything. You know why I bought it? Meko iski sabse achhi cheez jo lagi wo hai iski coat jis pe likha hai. I don't know if you guys can read it or not. I'm going to read it for you. Clothes won't change the world, but the woman wearing this t-shirt will. So stop staring and join me. I loved it at the first sight and it is so basic. You can pair it with so many things. और बहुत ही soft material है. बहुत मैंने sale पे लिया है, लिया था. और I'm in the size medium. Okay, and बहुत लंबा भी नहीं है, बहुत short भी नहीं है. The material is super soft and this is something which is definitely a summer staple. Third clothing item is from H&M. All these jeans that everybody was raving about so much. और ये lilac color के jeans हैं, mom fit jeans हैं. I am in the size UK 12. Okay, I could size down also, but मेरे को loose ही ज़्यादा better लगते हैं. So yeah, this is how it is. ये mom fit है. इसकी don't think that the waist is going to be very loose. Waist बहुत tight होती है mom fit की और mom fit jeans के. और मैंने आपको एक पिछली वीडियो में, जारा वाली वीडियो में आपको बताया भी था, एक जीन्स ट्राई करके. जारा की हैं जो, वो मॉम फिट जीन्स हैं और उसकी वेस्ट टाइट रहती है, बट द बॉटम पार्ट एंड द थाई पार्ट इज लूज. सो ये मैंने उसमें लिया है. बहुत ज्यादा सटल कलर है. अगर आपको टी शर्ट आपने देखी होगी पहले मैंने पहनी है, तो ये इस तरह से दिखती हैं. Alright, nothing too fancy about these jeans. They are also very basic and something just jo aap apni white t-shirt, apni lilac t-shirt, even for that matter grey t-shirt, bahut sari cheezon ke saath pair kar sakte ho. So ye maine next jeans li thi from H&M.
सो गाइज ये मेरे क्लोदिंग पिकअप्स थे. अब हम चलते हैं शूज पे. मेरे पास एक ही शूज आपको दिखाने के लिए. मैंने ये पिछले वीडियो में पहना था जहां पे मैंने आपको स्टाइलिंग करके बताया था. ये शूज मैंने लिए हैं आजियो से. एंड ओ माई गॉड, दीज शूज आर सच वर्सेटाइल पेयर ऑफ शूज. एक तो ये न्यूट कलर है, ऊपर से ये इतने वर्सेटाइल हैं कि पॉइंटेड टोज हैं, न्यूड पॉइंटेड टोज, विच इज अ डेफिनेटली अ वेरी गुड कॉम्बिनेशन. और आई एम इन द साइज 39. एंड ये देखिए हाउ ब्यूटिफुल दे लुक लाइक, फ्रॉम द स्टिचिंग टू एवरी थिंग. दे हैव लाइक अ लिटिल हील हियर, हाफ इंच होगा आई थिंक. तो इस तरह के ये हैं. एंड यू कैन पेयर देम विद एवरी थिंग दैट यू कैन थिंक अबाउट. आप इसको पेयर कर सकते हैं अपनी स्कर्ट्स के साथ, इसको आप पेयर कर सकते हैं अपनी जीन्स के साथ, आप इसको अपने सलवार जो आपके पलाजो सूट्स होते हैं, पैंट्स होते हैं, उनके साथ भी पेयर कर सकते हो. और ये बहुत वर्सेटाइल पेयर है गाइज. ये मैंने आजियो से लिया ना था, एंड दे आई गॉट सच अ गुड डील व्हेन आई बॉट दीज वंस, एंड दे आर सो क्यूट, आई लव देम सो मच. ओके, सो दीज आर मस्ट हैव शूज गाइज. मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपका अभी तक का सबसे फेवरेट कौन सा वाला पीस है. एंड मेकअप की तरफ चलते हैं. मेकअप तो डेफिनेटली आई हैड टू टॉक अबाउट दिस. आप लोगों में से जितने लेडीज और गर्ल्स अभी देख रहे हो, और अगर आप एक ऐसा मस्कारा यू नो देख ढूंढ रहे हो जो आपकी आईज को वॉल्यूम, आई लैशेज को वॉल्यूम दे और आपकी आईज को बड़ा दिखाए और ये बहुत ज्यादा इकोनॉमिकल हो, देन लुक नो फर्दर. मेबेलिन हाइपर कर्ल इजी वॉश, ये मस्कारा मैंने अभी लिया है. मैंने कभी भी ये मस्कारा यूज नहीं किया था. ये सिर्फ आई थिंक 199 रुपीज का है. और इससे पहले मैंने मस्कारा यूज किए हैं मेबेलिन के, बट वो मतलब दे आर इन द रेंज ऑफ 400 to 500 to 600. बट दिस वन गर्ल्स सच अ गुड मस्कारा, एंड इससे इतना अच्छा वॉल्यूम आता है आपकी आई लैशेज पे. एक तो इसका ब्रश मुझे बहुत ज्यादा पसंद है. इफ यू सी ये थोड़ा सा ऐसे टिल्टेड जैसा ब्रश है, अगर आप देख पा रहे हो, ये थोड़ा सा टिल्टेड सा ब्रश है. और इसकी वजह से जो आपकी वॉल्यूम मिलता है आपके आईलैशेस को, ओ माय गॉड, दिस इज सच सच अ गुड बाय. ये टू वेरिएंट्स में आता है, वाटरप्रूफ एंड द नॉर्मल वन. मैंने नॉर्मल वाला लिया, वाटरप्रूफ नहीं लिया बिकॉज ऑलरेडी मेरे आईलैशेस बहुत बड़े हैं, और अगर मैं वाटरप्रूफ लगा लेती हूँ तो वो निकलता भी नहीं एक तो, और दूसरा मुझे बहुत अनकंफर्टेबल हो जाता है. तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंगली ले सकते हो, बट दिस इज सच अ गुड बाय एंड ओनली फॉर 199 रुपीज. You should try this. Believe you me, you'll not regret. ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट निकाला है मेबेलिन ने, बहुत पहले का निकाला हुआ वैसे तो. और जो हमारा लास्ट प्रोडक्ट है मेकअप का, वो है मालविका सितलानी का एक. मालविका सितलानी who's my favorite YouTuber, एक लिपस्टिक डुओ आया है, और ये मैंने नायका से लिया था. और इतने साइज के लिपस्टिक्स हैं ये, which are pretty good. और इसमें दो बहुत ही फेमस लिपस्टिक्स हैं. सो वन इज बेब अलर्ट एंड द अदर वन इज ड्राइवर सीट. दोनों लिपस्टिक्स, ओ माय गॉड, दे आर सो गुड. आई एम वेयरिंग ड्राइवर सीट राइट नाउ. इतना ज्यादा अच्छा इसका फॉर्मूला, इतना अच्छा है, डज नॉट मेक योर लिप्स स्ट्रेची, और बहुत ही अच्छा. दोनों शेड्स इतने ज्यादा अच्छे हैं, दे गो सो वेल ऑन इंडियन स्किन टोन्स इज वेल. बेब अलर्ट इज अ लिटिल लाइटर वन, वो ज्यादा थोड़ा सा न्यूडिश काइंड है, तो मुझे वो ज्यादा अच्छा लगता है बिकॉज आई लाइक मोर ऑफ लाइट कलर्स. बट ये वाला थोड़ा सा ब्राइट है. दिस इज द वन दैट आई एम वेयरिंग राइट नाउ. आई डोंट हैव दैट हैंडी राइट नाउ, अदरवाइज मैं आपको दिखा देती वो दूसरा वाला भी. बट दे आर वेरी वेरी नाइस शेड्स गाइज. इट्स सच अ नाइस, यू नो, यू हैव मालविका सितलानी हियर, एंड देन यू हैव बोथ द कलर्स. All right, and it says always on mini matte duo. तो ये मेरा फेवरेट है. दिस इज समथिंग जो कि इतना ट्रेवल फ्रेंडली है. आप इसको अपने बैग में डालिए एंड दैट्स इट यू डोंट हैव टू कैरी एनी अदर लिपस्टिक विद यू. सो माई लास्ट पिक गर्ल्स इज फ्रॉम फॉरएवर 21, और इसके पीछे जो स्टोरी है, ये है एक हैंडबैग, और इसके पीछे स्टोरी ये है कि मैं इसे 4-5 सालों से ढूंढ रही थी इस बैग को. आई एम अ बैग लवर, आई एम अ हैंडबैग लवर, एंड मेरे को ये हैंडबैग जारा पे आता था बहुत पहले, पर फिर बंद हो गया था. अगर आप दैट बोहो गर्ल कृतिका खुराना को फॉलो करते हो तो आपने देखा होगा उनकी एक वीडियो में, इनफैक्ट उन्होंने बहुत सारे वीडियोज में इंस्टाग्राम पे भी ये बैग दिखाया था.
और मुझे ये बैग इतना ज्यादा पसंद था ना, बोलते हैं ना जिस चीज को आप बहुत शिद्दत से चाहो वो आपके पास आई जाती है, तो ये फॉरएवर 21 वालों ने निकाला है। एंड गर्ल दिस इज सच अ क्यूट बैग, ये ग्रैनी बैग जैसी फीलिंग देता है, फॉल लेदर है एंड आई लव इट। ये देखो इसके साथ ये एक चंकी चेन है, ऊपर से एक्रिलिक है, ठीक है, इस तरह का इसका ओपनिंग है यहाँ ऊपर से, और इसमें अंदर एक और चेन है गोल्ड की, गोल्ड चेन समथिंग लाइक दिस। दिस इज सच अ क्यूट बैग, आई मीन आई हैड माई आईज ऑन इट फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम एंड आई लव इट सो मच। यू कैन कैरी इट लाइक दिस, राइट, यू कैन कैरी इट लाइक दिस, यू कैन कैरी इट लाइक दिस, और यू कैन ऑल्सो कैरी इट इन द हैंड, एंड सच अ क्यूट बैग, आई लव दिस बैग सो मच एंड आई एम सो हैप्पी आई फाउंड इट ऑन फॉर एवर। एंड या सो दैट्स माई लास्ट पिक यू गाइज, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो मुझे कॉमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये पर्टिकुलर सीरीज कैसा लगा। अभी तो फर्स्ट है, बट इन केस इफ यू आर इंटरेस्टेड टू सी एनीथिंग स्पेसिफिक लेट मी नो। दैट्स अबाउट इट, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, आई सी यू वेरी सून इन माई नेक्स्ट वन, अंटिल देन बाय बाय।